बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद और आप देख रहे हैं राजपूत टीवी। तो नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अल्लाह की फजल करम और शुक्र के साथ खैर आफियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज आप देख सकते हैं कि बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही है और मौसम जो है बड़ा ही खुशगवार हो चुका है। ये देखें नाज़रीन, मौसम काफ़ी खुशगवार हो चुका है और अभी भी हल्की हल्की बारिश जारी है। जी जनाब, कैसा मौसम? क्या ठीक है? ये देखें नाज़रीन, पानी काफ़ी ज़्यादा छत पे खड़ा हो चुका है। फिर दोबारा अगली बार। लेकिन नाज़रीन, माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी बारिश हो रही है और मौसम बड़ा ही ठंडा हो चुका है।